हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं बालापीर इलेक्ट्रॉनिक चैनल पर आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, हमारे पास एक 14 इंची का LG CRT टीवी आया है। यह कंपनी का टीवी है LG। और यह टीवी में जो प्रॉब्लम था दोस्तों, वह टीवी हमारा स्टैंड बाई में था। ठीक है, यह टीवी स्टार्ट नहीं हो रहा था। तो जब हमारे पास यह टीवी बनने के लिए आया तो हम इसमें सप्लाई देकर और स्टार्ट किए तो स्टार्ट नहीं हुआ। तो हम फिर इसको फाइनल बटन से स्टार्ट किए तो टीवी दोस्तों यह स्टार्ट हो गया है। लेकिन दोस्तों इसमें से तरतराहट और परपराहट की बहुत ज़्यादा आवाज़ है और आवाज़ आकर और पुनः जो दोस्तों यह स्टैंड बाई में चला जा रहा है। तो इसी को आज हम बनाएंगे। तो ये देखिए दोस्तों, ये प्लग पिन, चलिए हम सीरीज बोर्ड में इसका प्लग पिन लगाते हैं, दिखाते हैं आपको। देखिए दोस्तों, हमारा सीरीज बोर्ड से सप्लाई लाइन भी ले रहा है टीवी, और टीवी स्टार्ट हो रहा है और परपरा कर और तरतराहट के साथ दोस्तों यह पुनः बंद हो जा रहा है। देखिए टीवी पुनः बंद हो जा रहा है। हमारा टीवी जो है दोस्तों स्टार्ट नहीं हो रहा है। ठीक है, ऐसे ही दोस्तों यह कर रहा है। और इसको जब फुल सप्लाई दे रहे हैं तो बहुत ज़्यादा तरतराहट की आवाज़ आ रहा है। देख लीजिए, देखिए बहुत ज़्यादा परपराहट है और इसका EST बहुत ज़्यादा लहक रहा है। चलिए आपको पीछे से खोल कर दिखाते हैं और आवाज़ भी आपको साफ सुनाएंगे। ठीक है, देखिए दोस्तों, हम इस टीवी को खोल दिए हैं लेकिन बहुत ज़्यादा इसमें धूल मिट्टी है। देखिए, ठीक है, तो सबसे पहले हमको धूल मिट्टी इसका साफ़ करना होगा। देखिए कैसा धूल मिट्टी है, और कुछ सामान भी दोस्तों इसका जंग लगकर जल गया होगा। आपको नज़दीक से थोड़ा दिखा देते हैं। देखिए यही दोस्तों इसका धूल मिट्टी है। तो सबसे पहले इसका जितना धूल मिट्टी है वह साफ़ कर लेंगे। ठीक है, और दोस्तों इसका EST कैसे लहक रहा है और कैसे परपरा रहा है अब वह देख लीजिए। देखिए हमारा EST यहाँ है, तो इसको दोस्तों आप ध्यानपूर्वक देखिए। चलिए हम सप्लाई देते हैं। तो दोस्तों हमने इसमें सप्लाई दे दी। देखिए दोस्तों इसका EST, यही दोस्तों इसका बहुत ज़्यादा तरतराहट और परपराहट है। और दोस्तों यह लीक कर जा रहा है, और लीक होने के कारण दोस्तों यह बंद हो जा रहा है और पुनः स्टैंड बाई में चला जा रहा है। तो दोस्तों हमने टीवी का सप्लाई बंद कर दिए हैं। और दोस्तों सबसे पहले हम EST कैप को निकालेंगे। दोस्तों EST कैप निकालने से पहले सावधानी, सबसे पहले आप प्लग पिन को, टीवी प्लग पिन को दोस्तों आप बिजली बोर्ड से बाहर निकाल लें। और उसके बाद दोस्तों EST कैप को निकालने छूने से पहले आप सबसे पहले पिक्चर ट्यूब को डिस्चार्ज करें। दोस्तों EST कैप को डिस्चार्ज करने का तरीका है, ये देखिए हम एक ये मीटर का प्रोड लिए हैं। ये देख लीजिए, यह ऐसा मीटर का प्रोड है। और दोस्तों बिना डिस्चार्ज किए हुए आप मत पकड़िए, नहीं तो आपको लाइन का बहुत बड़ा झटका लग जाएगा। क्योंकि कैपेसिटर, कंडेंसर और पिक्चर ट्यूब सप्लाई देने के बाद दोस्तों, और सप्लाई कट जाने के बाद यह अपने आप जो है दोस्तों चार्ज ले लेता है। तो सबसे पहले इसको डिस्चार्ज करेंगे। तो देखिए एक पिन को दोस्तों हम यहाँ ट्यूनर पे अर्थ करेंगे, या पिक्चर ट्यूब के कोने पे यहाँ पर अर्थ सटाएंगे, और दूसरे पिन से दोस्तों इसको डिस्चार्ज करेंगे ताकि हमको यह डिस्चार्ज हो जाए। और जब चार्ज रहेगा, डिस्चार्ज कीजिएगा तो यह पड़ाक सीना दोस्तों करेगा। ठीक है, पुट सीना आवाज़ करेगा। और जब डिस्चार्ज हो जाए तभी आप EST कैप को पकड़कर बाहर निकालिए। चलिए डिस्चार्ज कर लेते हैं हम। तो दोस्तों यह डिस्चार्ज हो चुका है, अब इसमें किसी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं है। और दोस्तों अब हम इसको बाहर आराम से निकाल सकते हैं। ये देखिए EST कैप बाहर निकालने के बाद दोस्तों इसको हमको पेट्रोल से धोना पड़ेगा और EST कैप बदलना पड़ेगा। यह तार सारा हम धोकर इसको साफ़ कर लेंगे। और यह जो पिक्चर ट्यूब फाइनल एनोड है, इसको दोस्तों सारा धूल मिट्टी और धोने के बाद पेट्रोल से वॉश करेंगे, और इसको दोस्तों हम साफ़ सुथरा कर लेंगे। फिर इसमें नया कैप बैठा देंगे। तो यह दोस्तों जो लहक रहा था वह प्रॉब्लम हमारा सही हो जाएगा, नहीं लहकेगा। और तरतराहट परपराहट की आवाज़ भी दोस्तों यह ठीक हो जाएगा। या तो पेट्रोल, ना तो दोस्तों हाई क्वालिटी का एक थिनर आता है, उससे दोस्तों आप साफ़ कर सकते हैं। क्योंकि धोने के प्रक्रिया में, ब्रश मारने की प्रक्रिया में सारा जो केमिकल है उड़ जाना चाहिए हवा में, तभी यह दोस्तों साफ़ हो पाएगा। तो दोस्तों हम सब साफ़ कर लेते हैं। और ये सारा जो है EST का तार भी दोस्तों हम साफ़ कर लेते हैं। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर धूल मिट्टी है किट पर, यह भी साफ़ कर लेते हैं। और उसके बाद दोस्तों EST कैप नया लगा लेते हैं। और बैठा कर EST कैप लगाने के बाद दोस्तों हम
फिर पिक्चर ट्यूब पर लगा देंगे और उसके बाद दोस्तों आपको किट स्टार्ट करके दिखाएंगे कि हमारा प्रॉब्लम सही हुआ कि नहीं हुआ। ठीक है, देखिए दोस्तों हमने इस किट को अच्छी तरह साफ़ सुथरा कर दिया है और इसमें देखिए EST कैप भी हम न्यू लगा दिए हैं, बदल दिए हैं, सब धो धा कर और इसको साफ़ कर दिए हैं। थिनर से, हाई क्वालिटी का थिनर से हम धोए हैं, आप पेट्रोल से भी धो सकते हैं और इसको हम साफ़ कर दिए हैं। और दोस्तों जब यह हम किट साफ़ कर रहे थे तो इसमें का 2 कंडेंसर का पिन सर और टूटा हुआ था, वह आपको दिखाते हैं। देखिए दोस्तों एक कैपेसिटर हमारा यहाँ पर है कंडेंसर, यहाँ दोस्तों इससे 4.7 MFD 250 वोल्ट का यह कैपेसिटर है और इसका पिन दोस्तों एक पिन लगा हुआ है, एक पिन शॉर्टकट टूट गया है, देख लीजिए। ठीक है, तो यह कैपेसिटर दोस्तों हम नया लगाएंगे और यह कैपेसिटर जब ख़राब होता है दोस्तों तो हमारा टीवी के स्क्रीन पर रिट्रेस लाइन आएगा। तो दोस्तों इसी के ख़राब होने से ऐसा प्रॉब्लम आता है, रिट्रेस लाइन उजला पतला पतला। और दूसरा कैपेसिटर दोस्तों यह देखिए यहाँ पर टूटा हुआ है एक पिन इसका सर्कल और यह दोस्तों पूरी तरह टूटा हुआ है, यह देख लीजिए, यह निकल गया, हाथ में आ गया। और इसका दोस्तों नंबर है 220 MUF 25 वोल्ट यानी 250 MFD 25 वोल्ट का यह कैपेसिटर है। और इस कैपेसिटर को दोस्तों ख़राब होने से हमारा भटकल सेक्शन में बाएं से दाएं, ऊपर या नीचे हल्का रिट्रेस लाइन आएगा और दोस्तों चमकीला लाइन आता है। ठीक है, यह इसको ख़राब होने से। तो दोस्तों हम सबसे पहले यह दोनों कंडेंसर को भी नया लगा लेते हैं और इस EST कैप को दोस्तों हम बैठा देते हैं और सब धो धा कर हम साफ़ कर दिए हैं। ठीक है, और जब कैपेसिटर लगा लेंगे नया तब दोस्तों आपको हम पिक्चर चलाकर दिखाएंगे। दोस्तों हम दोनों कैपेसिटर बदल दिए हैं। अब चलिए हम टीवी में सप्लाई देते हैं और देखते हैं कि आप प्रॉब्लम कुछ है कि हमारा टीवी बिल्कुल सही हो गया। तो दोस्तों हमने टीवी में सप्लाई दे दिए हैं और हमारा टीवी जो है दोस्तों स्टार्ट हो गया है। ठीक है, चलिए अब आप स्क्रीन देख लीजिए, ये देखिए दोस्तों स्क्रीन। ठीक है, तो हमारा दोस्तों स्क्रीन में फॉल्ट है, हमारा जो है दोस्तों इसका पिक्चर ट्यूब बेस ख़राब हो चुका है। ठीक है, आप ध्यान से देख लीजिए, पिक्चर ट्यूब बेस दोस्तों इसका ख़राब हो चुका है, यह वाइट हो गया है स्क्रीन, देख लीजिए इसका धुंधला ब्लू नहीं हो रहा है। ठीक है, तो दोस्तों हम पिक्चर ट्यूब बेस नया लगाएंगे और यह पिक्चर ट्यूब बेस ही ख़राब होने का प्रमाण है दोस्तों, और कुछ ख़राब नहीं है। तो हम पिक्चर ट्यूब बेस नया लगा लेते हैं, उसके बाद दोस्तों आपको दिखाएंगे पिक्चर ट्यूब बेस है कहाँ, वह देख लीजिए दोस्तों। तो पिक्चर ट्यूब बेस दोस्तों हम लोग इसी को कहते हैं। तो यह पिक्चर ट्यूब बेस हमको नया लगाना पड़ेगा, या पुश करेंगे यह बाहर निकलेगा। ठीक है, तो यह धूल मिट्टी लगने के कारण दोस्तों ख़राब हो चुका है और कोई सामान दोस्तों जल जाता है और सड़ गल जाता है, इसलिए दोस्तों इस किस्म का प्रॉब्लम आता है। तो अब हमको दोस्तों इस पिक्चर ट्यूब बेस को बदल लेते हैं, उसके बाद दोस्तों आपको टीवी स्टार्ट करके दिखाएंगे। देखिए दोस्तों हमने पिक्चर ट्यूब बेस बदल दिया है। ठीक है, तो चलिए अब दोस्तों इसको हम पिक्चर ट्यूब पे लगा देते हैं और लगाने के बाद दोस्तों अब हम चेक करेंगे कि हमारा जो प्रॉब्लम था पिक्चर वाइट का वह सही हुआ कि नहीं। ठीक है, तो ये हमारा बैठ गया है। अब चलिए दोस्तों हम टीवी स्टार्ट करके देख लेते हैं। सीरीज बोर्ड से हम टीवी स्टार्ट करेंगे और चेक करेंगे कि हमारा प्रॉब्लम बिल्कुल सही हुआ कि नहीं हुआ। दोस्तों हमारा टीवी की स्क्रीन पर ए भी लिखा हुआ आ गया है और रिट्रेस लाइन है दोस्तों। तो चलिए स्क्रीन दिखा देते हैं, ये देख लीजिए दोस्तों इसमें रिट्रेस लाइन है। ठीक है, देखिए लाइट बढ़ा घटा कर दिखाते हैं, ये देखिए। और बीच में जो उजला आप देख रहे हैं कोने में, यह दोस्तों हमारा टीवी पर ए भी लिखा हुआ है। ठीक है, तो अब हम चेक कर लेते हैं कि प्रॉब्लम अब कहाँ है। दोस्तों हमारा जो प्रॉब्लम था दोस्तों वह 180 वोल्ट में था, तो तार हिला डोला दिए हैं तो हमारा प्रॉब्लम सही हो गया है। चलिए आपको स्क्रीन देख लीजिए, ये देखिए स्क्रीन, यह बिल्कुल दोस्तों सही हो गया है। अब आपको हम ए भी कोड लगाकर और पिक्चर चलाकर दिखाते हैं। देखिए दोस्तों हम ए भी कोड लगा दिए और हमारा जो है पिक्चर बिल्कुल सही हो गया है। चलिए आपको स्क्रीन दिखाते हैं, ये देखिए दोस्तों हमारा टीवी बिल्कुल सही हो गया है। ठीक है, तो अब इस टीवी में कोई प्रॉब्लम नहीं था दोस्तों। तो जो रिट्रेस लाइन वाला समस्या था दोस्तों वह यहाँ से था 180 वोल्ट से। ठीक है,
देखिए दोस्तों अभी भी यह चढ़ रहा है, इसको ड्राई सोल्ड है, इसको हमको सोल्डिंग करना पड़ेगा, यह बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही घंटी बटन को टच कर नोटिफिकेशन ऑल कर लीजिए। और दोस्तों एक लाइक दोस्तों बाएं साइड अंगूठे के निशान को टच कर एक लाइक दोस्तों जरूर कर दें। तो धन्यवाद दोस्तों हमारा वीडियो देखने के लिए आपको।